एस्कोरिल डी प्लस सिरप दोस्तों, ये सूखी खांसी को ठीक करने की बहुत ही अच्छी दवा मानी जाती है। साथ ही ये शुगर फ्री होता है, तो इस सिरप को जो शुगर वाले पेशेंट भी यूज कर सकते हैं। अगर आपको सूखी खांसी आ रही है या फिर तो गले में खराश एलर्जी के कारण खांसी आ रही है या फिर लगातार खांसी की वजह से आंख से पानी गिर रहा है, तो उसको ठीक करने के लिए आप जो इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस सिरप का जो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है सूखी खांसी की समस्या को दूर करने के लिए खासकर। और इस सिरप को जो एडल्ट को 10 ml दिन भर में 2 से 3 टाइम यूज कराया जाता है। और अधिक जानकारी के लिए आप चाहे तो डॉक्टर से भी कंसल्ट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। ऐसे ही दवा की नई नई जानकारी के लिए आप जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन को प्रेस कर लें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले दिन अगले दवा के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।